भाई भूकंप, वॉशरूम आया था मैं, ओह माय गॉड। बहुत स्ट्रांग था यार, सच में बहुत स्ट्रांग था। सब आगे बाहर कॉलोनी में भाई, सब उड़ गए सोसाइटी में। अब नीचे आया क्या फ़ायदा भाई, सब उड़ गए सब, पूरी सोसाइटी उड़ गई है। ओ भाई साहब, अब पता लगा सोसाइटी में पहुंच गए लोग, पार्क में। भाई बहुत खतरनाक था यार सच में। अगर न्यूज़ आएगी बता लेगा कितना रिक्टर स्केल का था। कहीं पहुंचे हैं लोग।